क्या आप जानते हैं महिलाएं चूड़ियां क्यों पहनती हैं? आइए जानते हैं। इससे पहले है माता रानी जो भी कोई आपको दिल से मानकर कमेंट में जय मां लक्ष्मी के साथ इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं लिख दे और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करे। उसके घर सुख समृद्धि और वैभव की कमी ना होने देना। नंबर 1, चूड़ियां केवल आभूषण नहीं होती, ये सुहाग का प्रतीक मानी जाती है। नंबर 2, खासकर शादीशुदा महिलाओं के लिए ये उनके पति की लंबी आयु का आशीर्वाद मानी जाती है। नंबर 3, इसके अलावा चूड़ियां पहनने से महिलाओं में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। ये महिलाओं को मानसिक और शारीरिक रूप से सशक्त बनाती है। नंबर 4, कहा जाता है कि कांच की चूड़ियां महिलाओं की नकारात्मक शक्तियों से रक्षा करती हैं और उन्हें बुरी नजर से बचाती हैं। तो अगली बार जब आप चूड़ियां पहने तो याद रखें कि ये सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं बल्कि शक्ति और